अपने नीचे वाला तोड़ना है, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर थोड़ा सा आपने उठना है, फिर ऐसे चारों तरफ लगाना है। फिर आपने नीचे ऑब्जर्वर लगाना है, उसका मुंह ऊपर को होना चाहिए, और फिर उसके ऊपर एक स्टिकी पिस्टन, फिर उसके ऊपर 2 स्लाइम। फिर आपने नीचे को जाना है और नीचे जाके ना ऐसे चिपकना है, और चिपक के ऐसे को पहले 2 साइड पे ऑब्जर्वर लगाने हैं, फिर उनों के नीचे को होके आपने लगाने हैं। बैठना ज़रूरी नहीं है, मैं देखो खड़ा ही हूँ। और फिर ऐसे ऐसे लगाना है ये स्टिकी पिस्टन और ऑब्जर्वर। फिर ऐसे दूसरी साइड पे आना है, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। और क्या आप लोग रेडी हो? पहले एक लाइक का बटन दबाओ, फिर ठीक है, पहले एक लाइक का बटन दबाओ। और अभी मैं रेड स्टोन और लीवर भी लेता हूँ, और रेड स्टोन डस्ट और ये ना अभी मैं आपको करके बताता हूँ। इसके नीचे लगाना होता है ना ब्लॉक, तो ऐसे करके ना अपने ना ऐसे करना है, ऐसे करना है। पहले यार ये हटा लेता हूँ क्योंकि रेंज अब होती है नहीं, रेन क्लियर ठंडा सॉन्ग नहीं चाहिए। सुबह होने लगी नहीं, हाँ हो गई है सुबह। फिर आपने पहले ऐसे ब्लॉक लगाना होता है, फिर ऐसे लगाना होता है। ये भी थोड़ा लंबा जाना है। ये मैंने इतना स्ट्रक्चर बना लिया, और अभी ऊपर को करते हैं इसको। अभी जब भी मैं इस लीवर को दबाऊंगा ये एक्टिवेट हो जाएगा, और ये बिल्कुल भी खतरनाक नहीं है। आप इसको सर्वाइवल में भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं करना चाहिए। सर्वाइवल में जब करना है ना गाइस, आपको सर्वाइवल में ज़्यादा कुछ करना नहीं है। आपको सिर्फ चाहिए सर्वाइवल में ये चाहिए सिर्फ आपको, और ये चीज़ें बिल्कुल भी नहीं चाहिए, इनों को नहीं चाहिए, आपको नहीं चाहिए, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं चाहिए। सिर्फ आपको बता दिया मैंने कि क्या चाहिए। और अभी इसको शुरू करते हैं। ये बिल्कुल भी खतरनाक नहीं है। ज़्यादा ऊपर जाएगा ना, जब भी आपका दिल ख़त्म हो जाएगा ना, मतलब कि दिल करना छोड़ देगा, फिर आपने देखो ये मैंने ट्राई किया है, ये बहुत ही पता भी आता है। मेरे कुछ गए हैं, और अभी चलते हैं नीचे। नेवर फनी। सो गाइस, हमारा नेक्स्ट है क्या, ये डांस करने वाले बंदे, इनों के साथ ही हम लोग बनाएंगे। और हमें सो गाइस अभी हम ये बनाएंगे, उसके लिए मैं अभी फेस कैम बंद कर रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको चाहिए एक कंपैरेटर चाहिए। ये चाहिए आपको, COM आप लिखेंगे तो ये आ जाएगा। फिर ये ले लेते हैं। अब हमें चाहिए रेड स्टोन, मेरे पास है। हमें चाहिए अब ये रेड स्टोन था मेरे पास, ले लेते हैं। और फिर हमें चाहिए एक ब्लॉक, फिर हमें चाहिए रेड स्टोन टॉर्च, ये रेड स्टोन टॉर्च। सो गाइस, ये मैंने रेड स्टोन टॉर्च भी ले लिया है। अब हमें फिर चाहिए ARMOU, हमें चाहिए आर्मर स्टैंड,
आर्मर स्टैंड भी ले लेते हैं। फिर हमें चाहिए हेड। आप किसी का भी हेड ले सकते हो, जिसका मर्जी लो। फिर हमें चाहिए डायमंड। आपकी मर्जी है, जो मर्जी लगाएं, नहीं तो इन्हों को खाली रखें, आपकी मर्जी है। और अभी हम यहाँ बनाते हैं इसको। सबसे पहले ना आपने 2 ब्लॉक्स लगाने होते हैं ऐसे, फिर इन्हों पे आर्मर स्टैंड रखना होता है ऐसे, फिर इन्हों को ऐसे करना होता है ऐसे, इन्हों के हाथ में भी पकड़ लो और पकड़ लो, ये पकड़ा देनी होती है। फिर आपको यहाँ ऐसे 2 टॉर्चेस लगानी होती हैं, फिर आपको ऐसे ये लगाना होता है, फिर ऐसे। फिर सबसे पहले आपको कंपैरेटर इन्हों के मुंह से होके, देखो इसका नाम क्या है, हाँ कंपैरेटर, इन्हों के मुंह के सामने लगाना है ऐसे, फिर पीछे जाके ना 2 ऐसे लगाने हैं। ये देखना अभी ये है नहीं। हेलो यार, ये काम क्यों नहीं कर रहे, उनको बाद में लगा के देखते हैं टॉर्च। ओह हाँ, याद आया, ये बाद में ऐसे रेडस्टोन भी लगाना होता है। ये देखो यार, ये काम करने लग पड़े। अभी मैं आपको सही तरह से दिखाता हूँ। पहले दिन काट देता हूँ क्योंकि आपको कुछ हो रहा होगा। 1 मिनट यार, मैंने फ़ैन चलाया हुआ था, सॉरी फॉर फैन, बट अभी फ़ैन बंद हो गया है। गाइस सबसे पहले आपको ऐसे ये लगाने होते हैं, फिर आपको ऐसे रेडस्टोन 1, फिर रेडस्टोन दूसरा, फिर गाइस ऐसे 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 और ऐसे। फिर बस आपको एक भी टॉर्च लगाएंगे ना, नहीं यार गाइस, और इसको ना इन्हों को फिर रेडस्टोन से कनेक्ट करना है, फिर ये डांस करने लग पड़ेंगे। हम इन्हों को इंसान ही बनाएंगे। फिर ये 3 चीज़ें ले लेते हैं और अपने सब बंदों को बना देते हैं। आप इन्हों के हाथ में फिर स्वॉर्ड वगैरह कुछ भी बना सकते हैं। इतना ज़्यादा मैंने ऐसे करके रखे हुए हैं। चलो भाई, इतना ही सही होता है। नहीं यार, बेचारों को काट ही देते हैं, चपाती की तरह मैं कहूँगा। वीडियो लंबी करनी है यार, ये मुझे चपाती किसी बहुत बुरी लगती है। बकाया चपाती भी सही है, चपाती हिंदुस्तानी गेमर। और ये चीज़ें मैंने ये बना ली है, और मैं तो ये आपको दिखाना भूल ही गया, मजाक करना भूला नहीं था। ये ऐसे करना होता है, ये करके 1 मिनट गाइस। और ये देखो यार, ये मेरा नया लोगो। सॉरी फॉर यार, मुझे अंदर से नहीं अभी करना आता, बट देखो यार, मैंने पूरा हिकअप लिखा है आप लोगों के लिए। ये देखो, दोनों तरफ मैंने लगाया ये, और ये मुंह भी बनाया है, देखो दोनों तरफ फेस बनाया है, ताकि अगर मैं ऐसे खड़ा हूँ किसी को पता ही ना चले यार कि हसन कहाँ है।
अभी मैं ये वाला भी काट के दिखाता हूँ आपको हैक। ये मेरा लास्ट हैक होगा अभी का। सो गाइस आपको ना सबसे पहले गाइस आप लोग जितना मर्जी लंबा खोदे, ये अप टू यू है। बट खोलना ऐसा है कि 2x2 का हो, और 2x2 का ना 4x4 का हो, जिसमें से हम एक लाइन ऐसे ही छोड़ दें और एक पे हम लोग वो लगा 2 लाइन का हम गैप छोड़ सकें। फिर आपने ऐसे एक मिनट, मुझे लग रहा है मैं भूल रहा हूँ कुछ। गाइस जैसा मैंने ऐसा खोदा था ना, ऐसे करना है आपने। और यहाँ से ना तोड़ते साथ ही स्टिकी पिस्टन लगाने हैं। ये वाली रो में पूरा स्टिकी पिस्टन लगाने हैं, ठीक है? नहीं तो ऐसे आप भूल जाओगे। साथ ही लगाने हैं। ये ना करना कि पहले आप लोग लगा लो फिर बाद में भूल जाओ, बुरी बात। ग्लास भी चाहिए आपको। गाइस अगर फेल हो गया तो मैं अगली वीडियो में आपको काट के बताऊंगा, लेकिन बताऊंगा ज़रूर। गाइस जैसे आपको सारी स्ट्रिंग्स लगानी है। और अभी चलते हैं। वाह यार गाइस आराम से चलना है आपने, नहीं तो मेरी तरह मार जाओगे। और गाइस इस वीडियो में इतना काफ़ी है। मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना और शेयर करना वीडियो को। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर भी करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।